अस्सलाम वालेकुम मेरे भाइयों, सभी ड्राइवर भाइयों से निवेदन है कि जहाँ जहाँ आपकी गाड़ी वहीं खड़ी करके आ जाएं, क्योंकि अमित शाह जी ने जो ये नियम पारित किया है ये नियम बिल्कुल सही नहीं है। क्योंकि ड्राइवर तो ड्राइवर मतलब जो गाड़ी चलाता है वो तो एक चींटी को भी मारना नहीं चाहता, लेकिन भारत की जो जनता है वो इतनी प्यारी जनता है कि ड्राइवर की माँ बहन करने को देखती है कर ही रही है और कर ही रही है ना। कि कृपा करके की जगह में गाड़ी छोड़कर तुरंत घर आ जाए वापस लौट कर। और क्या आप ड्राइवर मेरे भाई, हम साला अपनी 10वीं के बाद पढ़ाई छोड़ के मैं गाड़ी लाइन में आ गया कि भाई मेरे को गाड़ी चलाना है, गाड़ी से ही पैसा कमाना है, गाड़ी से ही परिवार पालना है। भाई अपना एजुकेशन इतना वो तो है नहीं, क्योंकि MBA BA पास करे हुए लोग आज बसों में कंडक्टरी कर रहे हैं। हाँ। धक्के खा रहे हैं इधर उधर, कहीं ना कहीं कोई ना कोई बिजनेस कर ही रहे हैं। तो अपना क्या है, साला एजुकेशन में कुछ धरा नहीं है। और उसके बाद ये 10 साल की सज़ा, 7 लाख रुपए जुर्माना। मतलब ड्राइवर इतना कमा रहा है, मतलब कि साला ये लोग तो ऐसा सोच रहे कि ड्राइवर बहुत कमा रहा है, इधर सेठों कोई नहीं बच रहा, तो ड्राइवर कहाँ से कमाएगा। हाँ, सेठ लोग खुद ही बेचारे 10-10, 20-20 हज़ार रुपये भाड़े में पहुँचा रहे हैं, तो ड्राइवर क्या कमाएंगे। ऐसी बात सही बोल रहे हैं। बात तो ऐसी कर रहे हैं जैसे 5 लाख 7 लाख रुपए महीने का ड्राइवर कमा रहा होगा। ड्राइवर बेचारा 10-15 हज़ार रुपये की नौकरी करने वाला 5 लाख रुपये जुर्माना कहाँ से जमा करेगा, ये बताइए। तो कृपया करके जहाँ जहाँ गाड़ी है अपनी वहीं चक्का जाम करिए और घर आ जाइए। जब भारत की जनता को और भारत के ये जो अमित शाह जी हैं गृह मंत्री, इन्हें जब समझ में आएगा ना कि ड्राइवर की वैल्यू क्या है, जब जाके नियम को खारिज करेंगे। ठीक है, अस्सलाम वालेकुम।